वाह इतना सारा कलर। वाह वाह रंग बिरंगा सतर भी है। वाह रेड कलर का सतर में से तो वाइट कलर का ये ट्रक निकल गया। वाह पत्ता गोभी। वाह इसमें से तो चक्का निकल गया। चलो ये वाला चक्का फेंक के ये वाला चक्का लगा लेता हूँ। चलो स्लाइड से नीचे जाता हूँ। वाह तो रेड कलर में डूब गया। वाह पीला कलर। वाह इसमें से तो ये निकला है बस। वाह अरे ये कहाँ से एप्पल गिर गया। चलो मैं इसको फोड़ता हूँ। वाह इसमें से भी चक्का निकल गया। ये चक्का फेंक करके ये भी चक्का लगा लेता हूँ। वाह चलो मैं स्लाइड पे जा रहा हूँ। वाह मैं तो पीला कलर में डूब गया। वाह ग्रीन वाला सतर आ गया। वाह इसमें से तो ये निकला है। अरे वाह चलो इसमें से भी ट्रक वो टायर निकला है। चलो स्लाइड पे ग्रीन कलर। वाह ब्लू कलर। इसमें से तो एम्बुलेंस निकला है। वाह वाह स्ट्रॉबेरी को चलो फोड़ देता हूँ। वाह चक्का। चलो इस चक्का फेंक के ये चक्का लगा लेता हूँ। वाह चलो स्लाइड पे। वाह वाह पर्पल कलर। इसमें से तो पुलिस वाला गाड़ी निकला है। वाह इसमें से भी चक्का निकला है। चलो ये चक्का फेंक के ये चक्का लगा लेता हूँ। चलो स्लाइड पे। वाह वाह ये तो पूरा कलर में बदल गया। वाह अगर फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगा तो लाइक सब्सक्राइब करें। बाय। वाह ये कितना मस्त गाड़ी हो गया मेरा तो। वाह ये तो चक्का और ये है ट्रक रेड कलर का। वाह वाह ये तो दो बॉल है। वाह कितना मस्त बॉल है ये तो। वाह ये तो फुट गया। उफ्स ये क्या मैजिक हो रहा है। वाह ये तो गाड़ी को जोड़ दिया। वाह ये बहुत मस्त गाड़ी है। वाह कितना मस्त है ये बहुत सुंदर है। वाह ये तो चला गया अपने घर के अंदर। वाह ये ट्रक कितना मस्त हो गया है मेरा। वाह ये तो कार है। ये बैलून और बॉल आ रहा है। वाह ये है रेड कलर। वाह ये मैजिक हो रहा है। क्या हो रहा है ये। वाह इससे तो ये कार पूरा जुड़ गया। वाह कितना मस्त लग रहा है। वाह चलो मैं चलता हूँ अपने घर के अंदर। वाह ये क्या है। ये तो एम्बुलेंस है। ये तो बॉल और बैलून है पर्पल कलर का। वाह कितना मस्त है। ये क्या मैजिक हो रहा है। वाह ये तो पूरा जुड़ गया। वाह अब चलो मैं चलता हूँ अपने घर के अंदर। चलो चलो चलो। वाह अब ये क्या। ये तो पुलिस का गाड़ी है। वाह अब चलो ये बैलून है और ये बॉल है। वाह
इस और वाह, ये मैजिक क्या हो रहा है? वाह, ये तो पूरा ना वो जुड़ गया। अरे यहाँ के परे के वाह, चल मैं चलता हूँ अपने घर के अंदर। चलो, मैं सब गाड़ी तो अंदर चल गया। वाह, ये कितना मस्त पार्क है। वाह वाह, ये तो रहा पुलिस कार। ये बॉल पूरा गिर रहा है आसमान में से। ये कैसा मैजिक है? वाह, ये इतना छत के नीचे मैं चलो कर। ओप्स, यहाँ तो मेरा गाड़ी फंस गया। यहाँ ये भी फंस गया है, एम्बुलेंस भी फंस गया है। ओ माय गॉड, अब मैं क्या करूँ? वाह वाह, ये कितना मस्त सीढ़ी है। वाह, कितना मस्त बॉल गिर रहा है। अरे यार, ये कितना बॉल गिर रहा है। चल मैं इस छाता के नीचे हो जाता हूँ। वाह, ये कितना मस्त हो गया है। ये दोनों तो फंसे हुए हैं, एम्बुलेंस भी फंसा है। चलो मैं जल्दी जल्दी निकलने की कोशिश करता हूँ। वाह, एम्बुलेंस जा रहा है। आसमान में से बॉल क्यों गिर रहा है? ये वाह, चल मैं इसके अंदर छुप जाता हूँ, तो बॉल मेरा कुचुम्बर बना देंगे। वाह, ये गाड़ी बचा है और ये बचा है। वाह, ये एम्बुलेंस भी अभी फंसा है क्या? चलो चलो। वाह, ये कितना मस्त बीच है। वाह, ये ट्रक जा रहा है क्या? कचरा उठाने वाला। ये तो ग्रीन टब बैलून, ये ग्रीन बॉल गिरने लगा। चलो मैं छत के नीचे हो जाता हूँ, तो मेरा बॉल का चुम्बर बना के ढाल देंगे। ओ वाह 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 वाह, कितना मस्त मस्त गाड़ियाँ है, कितना मस्त बीच है ये। वाह, अभी सिग्नल सतर के ऊपर क्या लगा है? वाह, इतना मस्त है। ये रेड कलर का क्या है यार? वाह, ये तो एप्पल है, एप्पल। वाह, मीठा मीठा एप्पल। ये क्यों चला गया सतर के अंदर? ये वाह, ये तो बॉल है। ये क्यों क्यों जा रहा है? ये तो अब सतर भी बंद हो गया। ओ माय गॉड, अभी पीले कलर के दरवाजे, ये रेड कलर के दरवाजे के अंदर क्या है? वाह, ये तो टायर है। कितना मस्त टायर। हाँ, ये तो सही है, ये है मेरा टायर। चलो मैं चलता हूँ। पिप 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 पिप। ओप्स, मेरा टायर कहाँ गया? ये नहीं है। ढिस्सुम। चलो मैं दूसरा दरवाजा ढूंढता हूँ। चलो इसमें खुश है। ये भी नहीं है। ये हाँ, ये है। वाओ वाह, अब हरा वाला ये कचरा उठाने वाला आ गया। ये है नो नो, ये नहीं है। एप्पल वाला है क्या? एप्पल गाड़ी, एप्पल टायर भी उड़ा है क्या? मैं पहले बार देख रही हूँ। वाह, सही, मिल गया मेरा टायर। बाय बाय। पिप पिप पिप। वाह, अभी तो एम्बुलेंस आ गया। ये भी नहीं है मेरा टायर। ढिस्सुम।